الحمد لأهله والصلاة على أهلها أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا صدق الله العظيم. مسلمانوں کبھی ہنگامہ آ رہا ہے جہاں تم تھے, مسلمانوں کبھی ہنگامہ آ رہا ہے جہاں تم تھے, فروغ بزم ہستی رونق کون و مکاں تم تھے. جنہیں تھمنا نہیں آتا جہاد زندگانی میں, جنہیں تھمنا نہیں آتا جہاد زندگانی میں, وہ سرگرم سفر وہ زیادہ پیما کارواں تم تھے. دیار عشق میں اپنا مقام پیدا کر, دیار عشق میں اپنا مقام پیدا کر, نیا زمانہ نئے صبح و شام پیدا کر. محترم بھائیو, مولانا جلال الدین رومی رحمت اللہ علیہ ایک بہت بڑے تاریخ اسلام کے صوفی, بہت بڑے عالم گزرے. آپ کا مقام اتنا بڑا ہے کہ تب سے لے کر آج تک جتنے بڑے بڑے صوفیاء گزرے سب نے آپ کی کتابوں سے فائدہ اٹھایا ہے. ابھی موجودہ وقت میں مولانا اشرف علی تھانوی رحمت اللہ علیہ انہوں نے بھی مولانا جلال الدین رومی کی کتاب جو مثنوی ہے اس کا ترجمہ کیا. پھر ذوالفقار صاحب انہوں نے بھی اس پر لکھا ہے, حکیم اختر صاحب انہوں نے بھی اس پر لکھا ہے. یہی نہیں, ویسٹرن کنٹریز میں بھی جب مولانا جلال الدین رومی کی کتاب کا ترجمہ ہو کر پہنچا آج سے 30 سال پہلے, تو پہلے ہی ہفتے کے اندر اس کی 25 لاکھ کاپیاں بک گئی. علامہ اقبال بھی مولانا رومی کو اپنے استاد مانتے ہیں. صحبت پیر روم سے مجھ پہ ہوا یہ راز فاش, کئی جگہ انہوں نے اپنے استاد مانے ہیں مولانا رومی کو, کہ مجھ پر یہ راز کھلے ہیں وہ رومی کی باتوں سے کھلے. وہ مولانا جلال الدین رومی اپنی کتاب کے اندر کہانیوں کے ذریعے باتیں سمجھاتے, سب پوری کتاب کہانیوں سے بھری ہوئی, حکمت بھری کہانیاں. قرآن کریم کے اندر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ وَكُلًّا نَقُصُّ عَلَيْكَ مِنْ أَنْبَاءِ الرُّسُلِ مَا نُثَبِّتُ بِهِ فُؤَادَكَ, کہ یہ باتیں ہوتی ہیں یہ قصے وغیرہ اس کے ذریعے بہت ساری باتیں کھلتی. مولانا رومی نے ایک کہانی لکھی ہے, اس سے میں اپنا بیان شروع کروں. مولانا لکھتے ہیں ایک جنگل کے اندر ایک بڑھیا اپنے بھیڑوں کو گھیٹوں کو چرایا کرتی تھی. گاؤں میں رہتی تھی, دور دراز جاتی تھی چرانے کے لیے. ایک مرتبہ وہ چراتے چراتے جنگل تک اندر تک چلی گئی, دیکھا کہ ایک شیر کا چھوٹا سا بچہ ہے, اس کی ابھی آنکھیں بھی نہیں کھلی, ایسا چھوٹا بچہ ہے, اکیلا پڑا, نہ کوئی شیر موجود ہے نہ شیرنی موجود ہے. عورت کو ترس آیا, بچے کو اپنے ساتھ لے لیا, لے آئی. وہ بچہ بھیڑوں کے ساتھ رہنے لگا, اس کو دودھ پلایا جاتا تھا, رفتہ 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 وہ تھوڑا بڑا ہوا, اب وہ گھیٹوں کے ساتھ رہتا ہے. وہ بچہ یہی سمجھ رہا ہے کہ میں بھی ایک بھیڑ ہوں, میں بھی ایک گھیٹا ہوں, ان کے ساتھ چلتا ہے پھرتا ہے چرنے جاتا ہے. رفتہ رفتہ اس کے اندر یہی بات گھر گئی کر گئی کہ میں بھی ایک شیپ ہوں.
और शीप को, भेड़ को शेरों से चौकन्ना रहना चाहिए। एक मर्तबा ऐसा हुआ कि एक शेर ने ये भेड़ों के ऊपर हमला कर दिया, एकदम से आया, सारे भेड़ भागने लगी, ये बच्चा भी भागने लगा, शेर एकदम पीछे पड़ा। उसने अचानक देखा कि ये भेड़ तो भाग रहे हैं, ये शेर का बच्चा क्यों भाग रहा है? तो वो दौड़ा कि खड़ा हो जा, तू तो शेर का बच्चा है। वो बच्चा और ज्यादा भागने लगा, वो और ज्यादा घबराए कि मेरा नंबर आ गया। तो शेर ने बड़ी तेज रफ्तारी से उसको दबोच लिया, पकड़ लिया, कहा कि रुक जा, तू क्यों भागता है? कहा सब भाग रहे हैं तो मैं भी भाग रहा हूं। कहा नहीं, तू शेर है, शेर का बच्चा है तू। कहता ही नहीं, मैं भेड़ का बच्चा हूं, हमको यही ट्रेनिंग दी गई कि अगर शेर हमला करे तो भागो। उसने कहा नहीं, तू तो शेर का बच्चा है। वो बच्चा कह रहे नहीं, मैं भेड़ का बच्चा हूं। वो आज की जबान में उसने अपना सब बायोडेटा बताया कि देखो मैं तो ये फेसबुक की दुनिया में पला हुआ हूं और मेरा ये है वो है, मैं तो भेड़ का बच्चा हूं। शेर ने किसी भी तरह समझाया और उसको पकड़ के ले गया एक झरने के किनारे के ऊपर और उसको बताया अंदर कि देख, तू देख तेरे कान कैसे हैं, मेरे जैसे हैं कि नहीं, तेरा चेहरा मेरे जैसा है कि नहीं। आखिरकार उस बच्चे को समझ में आ गया कि हाँ है तो वाकई ऐसा ही कि मैं शेर का बच्चा हूं। मौलाना रूमी रहमतुल्ला अलैह ने ये वाकया लिखकर ये बात समझाई है कि आज का जो नौजवान है मुसलमान, उसको ये मालूम नहीं कि मैं कौन हूं, मुझे क्या करना है दुनिया में, उसका उसको पता नहीं है। उसको ये बताने की जरूरत है, उसको ये समझाने की जरूरत है कि तू कौन है, तेरा मकाम क्या है, तू दुनिया के अंदर क्यों आया है, तेरा दीन क्या है, तू तेरे अखलाक क्या थे, तुझे क्या करना है। ये बात आज के नौजवान को बताने की जरूरत है। मन आरफ नफ्स फकत आरफ रब्बक, कि जो अपने आप को पहचान ले गोया उसने अल्लाह को पहचान लिया। तो आज जो सबसे पहली जरूरत है वो इस बात की जरूरत है कि हम गौर करें कि हम कौन हैं, हमारा मकाम क्या था और वो मकाम हमने क्यों खो दिया। आज दुनिया के अंदर ये सारी परेशानियां हैं, मुसलमान हम सुनते हैं कि ये परेशानी है, ये हालात है, वो हालात है, ये सब क्यों है, उसकी असल वजह क्या है। दीन इस्लाम ने सबसे ज्यादा जो अहमियत दी वो इल्म को दी, तालीम को दी, एजुकेशन को दी। सबसे पहली जो वही नाजिल हुई आसमान से जमीन का राबता हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के बाद कटा हुआ था 550 साल तक, 600 साल तक। उसके बाद जो पहली वही आई, फरमाया इक्रा बिस्म रब्बिकल्लज़ी खलक, खलक الانسان من علق, इक्रा وربك الاكرم الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم। पहली वही के अंदर ये बताया कि इल्म हासिल करो और उसके जरिए अपने खुदा को पहचानो। पहली वही के अंदर कलम का तज़किरा हुआ। हालांकि सबसे पहले तो ये बात आनी चाहिए थी कि भाई एक अल्लाह को मानो, उसकी इबादत करो, तौहीद को अपनाओ, लेकिन पहली वही के अंदर ये कहा जाता है इल्म हासिल करो, कलम की ताकत को पहचानो, अल्लज़ी अल्लमा बिल कलम, वही चीज तुमको अल्लाह की पहचान करवाएगी। फिर उसके बाद शुरू में जो चौथे नंबर पर सूरत नाजिल होती है नून बल कलम वमा यस्तुरून, अल्लाह ताला ने कलम की और किताब की कसम खाई बिल्कुल शुरू आयत के अंदर, वहां भी ये बात आई
इल्म की बहुत बड़ी अहमियत है। इल्म जो भी हमें तौहीद की तरफ ले जाए, जो भी अल्लाह की पहचान करवाए, जो भी दुनिया के फायदे के अंदर काम आए, सारे उलूम हमारे ये दीनी इल्म, ये दुनियावी इल्म, ऐसा पार्टीशन हमारे दीन के अंदर था ही नहीं। ये तो अभी चंद साल पहले अंग्रेज लोग लाए, पिछली दो सदियों सारे उलूम हमारे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक तरफ तौहीद की दावत दी, अल्लाह को पहचानने की दावत दी, सच्चाई अपनाने की दावत दी, इंसानियत की दावत दी, तो दूसरी तरफ देखिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, खंदक का मौका है सन हिजरी 5 में। खंदक जो ग़ज़वा अहज़ाब जिसको कहते हैं, कुरान करीम की एक मुस्तकिल सूरत है, सूरह अहज़ाब 21वें और 22वें पारे के अंदर है। उसके अंदर ये सूरत इतनी प्यारी है, उसी सूरत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खातमुन नबीयीन कहा, उसी सूरत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इन्नल्लाह व मलाइकतहु वाली आयत उसी सूरत के अंदर है, उसी में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिराजन व कमरम मुनीरा कहा। इस सूरत के अंदर सबसे संगीन हालात जो मुसलमानों के ऊपर आए उसका तज़किरा है। गोया आज के जो हालात हैं आजमाइश की, उसके ऊपर हू बहु फिट बैठने वाली सूरत है। ऐसे हालात हैं, उस वक्त ऐसे हालात थे जिसका नक्शा कुरान करीम ने खींचा। इज़ जाअतकुम जुनूदुन, कई ईमान वालों उस हालत को याद करो जब चारों तरफ से तुम्हारे ऊपर लश्कर चढ़ाए थे। मिन फौकिकुम वमिन असफल मिनकुम वइज़ ज़ाग़तिल अबसार, जबकि आंखें पथरा गई थी। वबलग़तिल क़ुलूबुल हनाजिर, जबकि कलेजे मुंह को आ गए थे। ऐसे हालात थे उस वक्त। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबको जमा करके मशवरा किया कि चारों तरफ से मदीना के ऊपर लश्कर चढ़ आए हैं, अब हमें क्या करना चाहिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत ये थी कि आप मशवरा करते। आज हम मुसलमान इसको भूल गए, कोई भी बड़ा काम हो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मशवरा करते थे, सबको साथ लेते थे। दीन इस्लाम नाम ही है इत्तिहाद का, एक होने का, मिलजुल कर रहने का नाम दीन है। नमाज फरमाया मिलजुल कर पढ़ो, एक होकर पढ़ो। एक ही सफ में खड़े हो गए महमूद व अयाज, न कोई बंदा रहा न कोई बंदा नवाज, बंदा वो साहिब वो मोहताज वो गनी, एक हुए तेरी सरकार में जो पहुंचे तो सभी एक हुए। ज़कात वो भी यही इत्तिहाद सिखाती है कि तुम्हारे अंदर जो जरूरतमंद है उनकी मदद करो, उनके काम आओ, यहाँ भी इत्तिहाद है। हज, हज में भी इत्तिहाद है, सारी दुनिया के मुसलमान एक जगह जमा होते। रोजा सब एक साथ रखते, तो दीन है ही इसका नाम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मशवरा की। हजरत सलमान फारसी ने एक राय दी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि भाई बताओ क्या करना चाहिए, बहुत संगीन हालात हैं। किसी ने मशवरा दिया कि हुजूर हम घबराने वाले नहीं, जाकर मुकाबला करें बाहर निकलकर। किसी ने कहा मदीना में रहकर मुकाबला करें। हजरत सलमान फारसी रज़ियल्लाहु अन्हु ने एक राय दी कि हुजूर ईरान के अंदर एक ऐसी टेक्निक होती है कि अगर कोई बाहर से चढ़ाई करे तो शहर के इर्द गिर्द खंदक खोदते हैं, खाई खोदते, ऐसी चौड़ी और गहरी कि न कोई चलकर आ सके और न कोई घोड़ा लेकर आ सके। तो हमें मदीना में रहकर सिर्फ अपना डिफेंस करना है, इस तरह करना चाहिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये राय पसंद आई और फौरन कबूल कर ली राय। तो कोई भी ऐसी नई टेक्निक, नई बात, उसे इस्लाम ने कभी नहीं रोका। इसी खंदक के मौके के ऊपर एक सहाबी हजरत अमर इब्ने आस ने मशवरा दिया, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुखालिफिन की तादाद बहुत ज्यादा है, हमारी राय यह है कि अगर
रात को हमारे चूल्हे जलते हैं, चिराग जलते हैं, तो हमारी तादाद का अंदाजा हो जाएगा उन। आप ये कीजिए कि रात को कोई चिराग न जले, कोई चूल्हा न जले, ब्लैकआउट। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फौरन ये राय पसंद फरमाई और कहा कि कोई रात को चिराग चूल्हा वगैरह नहीं जलाएगा, एक तरह का गोया ब्लैकआउट उसका। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मशविरा अपनाया। इसी तरह एक सहाबी हजरत उरवा इब्ने मसूद सकफी, एक तो अब्दुल्ला इब्ने मसूद के भाई थे उरवा इब्ने मसूद, वो नहीं, एक और सहाबी थे जो हुदैबिया के मौके के ऊपर सुलह करने के लिए मक्का वालों की तरफ से आए, और उन्होंने उरवा इब्ने मसूद ने देखा कि भाई ये लोग तो कैसे मिलजुल कर रहे थे। जब वापस गए उरवा इब्ने मसूद, और उन्होंने उरवा इब्ने मसूद क्योंकि बड़ी फैमिली के आदमी थे, कहा कि देखो मक्का वालों, मैंने जाकर देखा, मैं कैसर के दरबार में भी जा चुका हूँ, रोमन एम्पायर के बादशाह के दरबार में, मैं किसरा के दरबार में भी गया हूँ, मैं नजाशी के दरबार में भी गया हूँ, लेकिन मुसलमान मोहम्मद की जो इज्जत करते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनको जो मकाम देते हैं, उनकी बात को जो मानते हैं, ऐसा इकराम, ऐसी मोहब्बत हमने कहीं नहीं देखी। ये कहा तो वो उरवा इब्न मसूद, बाद में इस्लाम उन्होंने अपना लिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, आपको जब पता चला कि शाम सीरिया का एक शहर जुर्श नाम का, उस जमाने में वेपन टेक्नोलॉजी का मरकज था, बड़े बड़े हथियार वहां बनते थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सीरत इब्ने हिशाम के अंदर मरवी है कि हजरत उरवा इब्ने मसूद को और गैलान इब्ने सलमा रदियल्लाहु अन्हु को आपने जुर्श भेजा कि वहां जाकर, उस जमाने में वहां मनजनीक यानी आज के जबान में कहा जाए गोफण, कि दूर पत्थर फेंक सकते थे, उसकी टेक्निक सिखाई जाती थी। इसी तरह वहां दबाबा यानी गाड़ी वो पहियों वाली, उसको ऊंट वगैरह के साथ जोड़कर जंग में इस्तेमाल करते थे, उसकी टेक्निक सीखने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भेजा। तो जो भी चीज मुफीद हो, फायदेमंद हो, उसको सीखने में इस्लाम ने कभी भी दरियग नहीं किया, पीछे हट नहीं। यही नहीं, आज दुनिया को जो साइंस की बुनियाद दी है वो हमने दी, साइंस का बेस जो दिया हमने दिया। आज सारी जो मीडिया पूरा कैमरा के ऊपर चलता है, क्या हम मुसलमानों को ये मालूम है कि सबसे पहला जो पिनहोल कैमरा इब्ने हैसम ने बनाया था, इब्ने हैसम ने पिनहोल कैमरा बनाया था, जो बहुत बड़ा साइंटिस्ट था, असल तो इराक के थे ये, लेकिन रहे मिस्र काहिरा के अंदर, बहुत बड़े साइंटिस्ट इब्ने हैसम, जिसको आजकल जो इंग्लिश साइंस की किताबें होती हैं उसमें लिखा जाता है अल हैजन, ताकि पता ना चलेगी कौन है मुसलमान है कौन। हमने कभी तहकीक नहीं की कि हम क्या थे और आज हम कहां हैं। दुनिया को हमने तौहीद भी दी, अखलाक भी दिए, इंसानियत भी दी, साइंस भी हमने दिया उसके बुनियाद। आजकल हम डिस्टिल्ड वाटर के बड़े दिलदादा हैं कि सब जगह यही पानी चलता है। क्या हमको पता है कि सबसे पहले डिस्टिलेशन यानी ये पानी को वो करने का तरीका किसने इजाद किया? वो थे जाबिर इब्ने हय्यान, जिसको फादर ऑफ केमिस्ट्री कहा जाता है, जाबिर इब्ने हय्यान, जिसको ये एनसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका वगैरह के अंदर इसको गैबर लिखा है GBER, ताकि पता न चले कि वो कौन है। ये तहकीक करें तो मालूम होगा कि ये सब हमने दिया। जमाना बड़े गौर से सुन रहा था, जमाना बड़े गौर से सुन रहा था, हम ही सो गए दास्तां कहते कहते। ये केमिस्ट्री लफ्ज ही अरबी का जो अल्कीमिया जो लफ्ज है उससे बना है। और सबसे पहले उड़ान भरने वाले कौन,
अब्बास इब्ने फिरनास। आप विकिपीडिया के ऊपर ही देख लीजिए अगर किताबें नहीं पढ़ते, कि सबसे पहले उड़ान उन्होंने भरी थी। ये नेशनल ज्योग्राफिक करके बहुत बड़ा अमेरिका का वो इदारा है, उसी पर से बहुत सारे टीवी चैनल वगैरह भी वो चलाते हैं साइंटिफिक। उन्होंने एक किताब छापी 1001 इन्वेंशन। उस किताब के अंदर मुसलमानों ने दुनिया को 1001 जो इजादात दी उसकी तफसील लिखी। हमको ही मालूम नहीं कि क्या आज ये इंटरनेट का जमाना है। आप बहुत से पढ़े लिखे मालूम है कि इंटरनेट का पूरा बेस जो चलता है, कंप्यूटर की लैंग्वेज है वो 0101 की लैंग्वेज है। अल्गोरिदम लॉग, जिसको शॉर्ट में लॉग बोलते हैं, हर हिसाब पढ़ने वाले को मालूम होता है अल्गोरिदम। क्या पता है कि अल्गोरिदम किसने इसको इजाद किया? एक बहुत बड़े साइंटिस्ट थे अल-ख्वारिज़्मी, उसी के नाम पर से अल्गोरिदम बना। आप तहकीक कीजिए, किताबों को देखिए, ये सब कुछ हमने दिया। अलजिब्रा मैथ्स की जो वो जिसको बीजगणित कहते हैं बहुत अहम है, अलजिब्रा उसको कहते, क्योंकि अलजिब्रा के ऊपर इन्हीं मोहम्मद इब्ने मूसा अल-ख्वारिज़्मी ने एक किताब लिखी थी अलजब्र वल मुकाबला, उसी पर से अलजिब्रा लफ्ज बना। खैर ये तो एक मुस्तकिल टॉपिक है जिसके ऊपर बहुत लंबी चौड़ी बात की जा सकती है कि दुनिया को बहुत सारा हमने दिया, लेकिन आज हमारी हालत क्या है? आज हमारी हालत ये है, दो चार मिसालें आपको बताऊं, हमारी पॉलिटिकल हालत क्या है, क्यों हम इतने ज्यादा कमजोर हो गए? वही दीन है, वही नबी है, वही कुरान है, वही हदीस है, क्यों आज हम इतने कमजोर हो गए? अभी एमपी के अंदर इलेक्शन हुआ, नतीजा आया, एमपी की असेंबली की कुल 230 सीट है, 230 में सिर्फ दो मुसलमान जीते, 230 में सिर्फ दो, और वो भी पहली मर्तबा दो, वरना एमपी में पिछले 33 साल से सिर्फ एक मुसलमान जीत रहा है। पूरे एमपी में 230 जो रिप्रेजेंटेटिव है उसमें मुसलमानों के दो ही भोपाल नॉर्थ से और भोपाल सेंट्रल से दो जीते। गुजरात असेंबली में 182 में तीन मुसलमान, पहले 5 थे अब 3 हो गए ये लास्ट इलेक्शन में। सेंट्रल हुकूमत के अंदर, लोकसभा के अंदर 2004 में 32 मुसलमान जीते थे, 2009 का इलेक्शन हुआ 29 हो गए, 2014 का इलेक्शन हुआ 23 हो गए। क्यों ये सब क्यों हो रहा है ऐसा? हम भी तो इस मुल्क के रहने वाले हैं, हमको भी तो कॉन्स्टिट्यूशन ने वही हुकूक दिए हैं जो सबको दिए हैं, फिर ये क्यों हो रहा है? ये पॉलिटिकल। उसके एक और मिसाल में पेश करूं, 2010 के अंदर बड़ौदा कॉरपोरेशन का इलेक्शन हुआ 72, वहां 72 जो कॉरपोरेटर होते 72, 72 में 0 मुसलमान, यानी 5 साल तक पालिका के अंदर कॉरपोरेशन के अंदर हमारा कोई भी प्रतिनिधि नहीं था। अभी 2015 में फिर एक जीता, वो फरीद भाई करके जीते। उससे भी ज्यादा संगीन मिसाल बताऊं, उत्तर प्रदेश जहां 4 करोड़ मुसलमान बसते, यानी यूरोप के 4 मुल्कों के बराबर लोग, बराबर मुसलमान, 16 करोड़ की बस्ती है, भारत की सबसे बड़ी रियासत है उत्तर प्रदेश, 16 करोड़ में 4 करोड़ मुसलमान है, कुल 80 सीटें लोकसभा की 545 सीटों में, 80 सीट यूपी की, सबसे बड़ा स्टेट। 2014 के अंदर जब इलेक्शन होता है लोकसभा का, 2019 में फिर होने वाला, 2014 के अंदर जब इलेक्शन होता है लोकसभा का, उत्तर प्रदेश के अंदर 80 सीट में एक भी मुसलमान नहीं जीतता, एक भी मुसलमान नहीं। जहां 4 करोड़ की बस्ती है वहां
उनका कोई नुमाइंदा लोकसभा में नहीं। यह हमारी पॉलिटिकल हालत, क्योंकि बहुत शॉर्ट में बात करनी। एजुकेशनल हालत हमारी बताऊं, आप सेक्टर कमेटी की रिपोर्ट को उठा लीजिए। असल में ये मुल्क का सारा जो निजाम चलता है वो पॉलिटिशियन नहीं चलाते। पॉलिटिशियन तो एक चेहरा होता है, वो तो चीखते हैं चिल्लाते, असल पूरा निजाम चलाने वाले वो बड़े बड़े जहन होते हैं, जिनको क्लास वन और क्लास टू ऑफिसर कहा जाता है। क्लास वन, क्लास टू, IAS, IFS वगैरह वगैरह वगैरह, इसी तरह स्टेट के जो क्लास वन ऑफिसर होते वो सारा निजाम चलाते। कौन सी सीट रिजर्व होती होगी वो यही ब्यूरो की रहती तय करती, यानी यही सारे ऑफिसर तय करते हैं। कहां जमीनों का क्या निजाम होगा यही लोग तय करते हैं। सारी फाइलों पर दस्तखत होती है इन्हीं की। और ये क्लास वन और क्लास टू के अंदर मुसलमानों की तादाद कितनी है? यहां मुसलमानों की आबादी हिंदुस्तान के अंदर कम से कम 15-16% बताई जाती, लेकिन क्लास वन और क्लास टू के अंदर मुसलमानों की तादाद सिर्फ 1.4% है। 1.4% जहां से सारा निजाम तय होता है वहां हमारे अपराध नहीं है, तो फिर हम कैसे उम्मीद रख सकते हैं कि हमें हमारे हुकूक मिलेंगे? बहरहाल इसकी जरूरत है कि हमारे नौजवान मेहनत करें, आगे बढ़ें, इस फील्ड में जाएं, लेकिन हमें कैसे ऑफिसर चाहिए, कैसे डॉक्टर चाहिए? हमें डॉक्टर की बहुत जरूरत है, टॉप से टॉप डॉक्टर की जरूरत है, लेकिन कैसे डॉक्टर? ईमान वाले, इंसानियत वाले, अखलाक वाले, हमदर्दी वाले, जो दूसरी जगह जाए तो दूसरों को मुतासिर करें, ऐसे डॉक्टर चाहिए, ऐसे इंजीनियर चाहिए, ऐसे ऑफिसर चाहिए कि अगर वो किसी जगह चला जाए तो उसको देखकर लोग कहें कि भाई मुसलमान तो वफादार होता है, वो रिश्वत नहीं लेता, वो अखलाक वाला होता है, वो ओवर टाइम में भी लोगों की मदद करता है। ऐसे लोगों की जरूरत है, खूब मेहनत करने की जरूरत। एक मिसाल बताऊं, अगर इस फील्ड के अंदर हम जाते हैं लेकिन हम दीनदारी के बगैर जाते हैं तो क्या होता है? एक गुजरे हैं जस्टिस हिदायतुल्ला करके, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस बने थे, यानी हिंदुस्तान की जो तीन सबसे बड़ी पोस्ट थी तीनों पर वो रहे, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस रहे वो 1967 से 1970 तक, और 1969 में राष्ट्रपति डॉक्टर जाकिर हुसैन का इंतकाल हो गया। वो राष्ट्रपति थे, बड़े नेक थे, अल्लाह वाले थे, अल्लाह ताला उनके दर्जात को बुलंद फरमाए। डॉक्टर जाकिर हुसैन का इंतकाल हो गया, तो जब राष्ट्रपति का इंतकाल हो जाए तो ऑटोमेटिक जो नायब राष्ट्रपति होता है वो राष्ट्रपति बन जाता है। दीदी गिरी थे, वो राष्ट्रपति बन गए। फिर उसके बाद राष्ट्रपति का चुनाव आया, दीदी गिरी को फॉर्म भरना था राष्ट्रपति का, इसलिए उनको इस्तीफा देना पड़ा। हिंदुस्तान का दस्तूर ये बताता है कि अगर राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति की पोस्ट खाली हो तो सुप्रीम कोर्ट का जो चीफ जस्टिस होता है वो अपने आप मुल्क का राष्ट्रपति बन जाता है। तो जस्टिस हिदायतुल्ला, नाम तो बड़ा खूबसूरत, लेकिन काम पहुंचे वो बड़े ओहदों पर, लेकिन दीनदारी नहीं थी, तौहीद नहीं थी उनके पास, तो उसका अंजाम क्या हुआ? ऐसे अफसर, ऐसा एजुकेशन हमें नहीं चाहिए। वो राष्ट्रपति भी बने, उसके बाद 1969 से 1974 तक, या नहीं 1979 से 1984 तक उपराष्ट्रपति बने हिदायतुल्ला। राष्ट्रपति थे ज्ञानी जैल सिंह, उपराष्ट्रपति थे हिदायतुल्ला। और उस दौरान भी जैल सिंह को जब इलाज के लिए 2 माह के लिए जाना हुआ अमेरिका, तो फिर से वो राष्ट्रपति बने 2 माह के लिए, लेकिन उन्होंने शादी की थी पुष्पा शाह नाम की गुजराती औरत,
और जब 1992 में हिदायतुल्ला इस दुनिया से चले गए तो उन्होंने ये वसीयत की कि मुझे दफन मत करना, मुझे हिंदुओं की तरह जला देना। ऐसे लोग हमें नहीं चाहिए, ऐसे एजुकेशन की कोई जरूरत हमें नहीं है। हमें तो हालांकि उन्हीं के साथ जो राष्ट्रपति थे ज्ञानी जैल सिंह, 1979 से 84 तक वो राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति, जैल सिंह सिख थे लेकिन मजहबी माहौल के अंदर पले हुए, इतने ज्यादा सिख मजहब का इल्म रखते थे कि उनको वो अकाली ने ज्ञानी का लकब दिया था और उनके यानी दीन पर चलने वाले। जब वो सुवर्ण मंदिर का वाकया पेश आया 1984 के अंदर इंदिरा गांधी के जमाने में, तो ज्ञानी जैल सिंह को बहुत दुख हुआ और वो गए अमृतसर, गए सुवर्ण मंदिर खुले आम आम मजमे के अंदर तोबा की, माफी मांगी और ये कहा कि मेरे जमाने में मैं राष्ट्रपति हूं और सिखों के साथ ये हुआ, उसका मुझे बड़ा दुख है और उसकी तोबा के तौर पर आज बाहर जितने बूट चप्पल जूते पड़े हैं वो मैं सीधे करता हूं और अपने हाथ से सीधे की। अगर एक माहौल में अगर तरबियत हो तो अंजाम ये होता है और वो हिदायतुल्ला का ये हुआ। बहरहाल कहने का मतलब ये है कि इस वक्त जो हालात है, पॉलिटिकल हालात आपको बताए, इसी तरह जो क्लास वन क्लास टू ऑफिसर उसके अंदर भी जाने की बहुत जरूरत है। हमारे यहाँ स्कूल बहुत सारे चलाए जाते, उन स्कूलों के अंदर शुरू से इन बच्चों की जहन साजी की जाए कि भाई आज वो जमाना नहीं है कि आप 50-60 टके ले आओ और काम हो गया। पहले से इनको इस तरह तरबियत करो कि आपको 80-90 टके लाना है, आपको मुकाबला करना है, आपको कॉम्पिटिटिव एग्जाम में जाना है, आपको आला से आला पोस्ट पर पहुंचना है और कौम की खिदमत करना है। लेकिन कैसे, शुरू में इनकी तरबियत हो, इनको तौहीद सिखाई जाए, दीनदारी सिखाई जाए, इस्लामी अखलाक सिखाए जाए, नमाज का पाबंद बनाया जाए, मदरसे के अंदर भेजा जाए। ये मदरसे जितने बच्चे पढ़ते मदरसे में आए सीखे, उनके जहन के अंदर सबसे पहले तौहीद का बीज पड़े, दीनदारी इनके जहन के अंदर आए, इनके जहन के अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम आए, फिर वो कहीं भी जाएगा वो बच्चा तो वो इस्लामी अखलाक, लोग उसको देखेंगे कि मुसलमान ऐसे होते हैं, मुसलमान दीनदार होते हैं, मुसलमान हमदर्द होते हैं, मुसलमान लोगों की खिदमत करते हैं, वो कभी रिश्वत नहीं लेते, वो सच्चाई को अपनाते हैं, वो मुल्क के वफादार होते हैं। ऐसे लोगों की जरूरत है, ऐसे एजुकेशन की जरूरत है और ऐसे टॉप से टॉप एजुकेशन की आज जरूरत है। अगर हम ये चाहते हैं कि इस मुल्क के अंदर हमारे हालात अच्छे हों, इस मुल्क के अंदर हम तरक्की करें, इस मुल्क के अंदर तौहीद बाकी रहे, इस मुल्क के अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम बाकी रहे, तबलीग बाकी रहे, कुरान पढ़ने वाले बाकी रहे इस मुल्क के अंदर, तो हमें दोनों एजुकेशन को, दीनी तालीम को, दुनियावी तालीम को एक साथ लेकर चलना पड़ेगा और बहुत ज्यादा ऊंचे मकाम तक अपना टारगेट बहुत ऊंचा बनाओ, हमें बहुत ऊंचा बनना है। और ये काम सिर्फ स्टूडेंट से नहीं हो सकता, इसके लिए तलबा की स्टूडेंट के साथ साथ मैनेजमेंट, टीचर, समाज सबको ये सोचना पड़ेगा, सबको एक होना पड़ेगा कि हमारी एजुकेशन में ये हालत है, हमारी हालत सियासत में ये है, तिजारत में हमारी हालत ये है। तिजारत में भी कोई अच्छी हालत नहीं है मुसलमानों की, इल्ला माशाल्लाह बहुत ही कम। तो इन तमाम फील्ड के अंदर हमें तरक्की करनी पड़ेगी, क्योंकि हमें टॉप डॉक्टरों की भी जरूरत है, अफसरों की भी जरूरत है, इंजीनियर्स की भी जरूरत है, वकीलों की भी जरूरत है, लेकिन वो दीनदार, बाखलाक, तौहीद वाले, नमाज के पाबंद, ऐसे लोगों की जरूरत है। और इसके लिए हमारे आज के नौजवानों को तैयार होना पड़ेगा, अपनी जहनियत को बनाना पड़ेगा कि हमें आगे क्या करना है। आगे जाकर ये कौम की लगाम तुम्हारे हाथ में है। अगर
इस मुल्क के अंदर तौहीद को, इस्लाम को बाकी रखना है, नमाजों को, मस्जिदों को आबाद रखना है, तो इस तरह के एजुकेशन की हमें जरूरत है जो दीनदारी के साथ हो, तौहीद के साथ हो, नमाज की पाबंदी के साथ हो। आप कहीं भी जाओ, नमाज को साथ लेकर जाओ, अखलाक को साथ लेकर जाओ, अमानतदारी को साथ लेकर जाओ, तौहीद को साथ लेकर जाओ, माँ बाप के एहतराम को, बुजुर्गों के एहतराम को साथ लेकर जाओ, इंसानियत को साथ लेकर जाओ। आज ऐसे एजुकेशन की हमें जरूरत है और उसी के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे मसाइल का हल रखा है। मोहतरम भाइयों, आज एक तो ये काम करने की जरूरत कि दोनों तालीम को मजबूत, बहुत ज्यादा मजबूत बनाए, बच्चों के टारगेट को ऊंचा बनाए कि उनको क्या बनना है। उनका वक्त बर्बाद हो रहा है फेसबुक के अंदर, व्हाट्सएप के अंदर, इंटरनेट के अंदर। ये यहूदी लोग, यहूदी की आबादी दुनिया के अंदर सिर्फ 0.2% है, यानी 1% से भी कम, 1% से भी कम है। लेकिन वो यहूदी आज दुनिया भर में छाए हुए, मीडिया पर वही छाए हुए, तिजारत के ऊपर वही छाए हुए, मल्टीनेशनल कंपनीज के ऊपर वही छाए हुए। तो कितनी मेहनत कर, कैलिफोर्निया के एक बहुत बड़े स्कॉलर स्टीफन कार्लियोन, डॉक्टर स्टीफन कार्लियोन, उन्होंने तहकीक की कि भाई सबसे ज्यादा ये नोबेल इनाम यहूदी लोग हासिल करते क्यों, हालांकि इनकी आबादी तो बहुत ही कम है। तो उन्होंने बाकायदा इजराइल जाकर 3 साल तक वहां रहकर तहकीक की, पता चला कि ये यहूदी जो बच्चे पैदा होते हैं वहां से ही नहीं, बल्कि माँ हमेला होती है वहां से लेकर बच्चा पैदा हो तब से उसके जहन में एक बात डाली जाती है, तू यहूदी है तुझे दुनिया के ऊपर हुकूमत करनी है, तू यहूदी है तुझे एजुकेशन में आगे बढ़ना है, तू यहूदी है तुझे तिजारत में आगे बढ़ना है। उसके जहन में बार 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 ये बात डाली जाती है और इस तरह उनको जो है तैयार किया जाता है। आज हम हालात के बारे में तो बहुत कहते हैं कि हालात ऐसे हो गए, यहाँ ये हो रहा है, वहां मुसलमानों के साथ ये हो रहा है, वहां नाइंसाफी हो रही है, ये तो बहुत हम कहते हैं, लेकिन उसका इलाज क्या, उसके लिए न तो हम सोच रहे हैं और न उसके लिए काम कर रहे हैं। तो उसका जो सबसे पहला इलाज है वो यही है कि जो एजुकेशन के अंदर हम आगे बढ़े, लेकिन कैसा एजुकेशन, दीनदारी के साथ, अखलाक के साथ, ये पहली बात। दूसरी बात, इस वक्त मौजूदा हालात के अंदर हमारा काम क्या था? आज मीडिया बहुत ज्यादा गलत फहमियां फैला रहा है इस्लाम के बारे में, मुसलमानों के बारे में बहुत ज्यादा गलत फहमियां, इतनी गलत फहमियां फैला रहा है कि जो अच्छे मुसलमान होते हैं सीधे साधे वो भी उसकी बातों के अंदर आ जाते। अब उसका जवाब देने की हमारे पास मीडिया की ताकत तो है नहीं, नहीं है, वो भी हमने खो दिया, वो भी हमने खो दिया। आज भारत का जो सबसे ज्यादा छपने वाला अखबार, अब तो नंबर 3 पर चला गया टाइम्स ऑफ इंडिया, कई साल तक नंबर 1 पर टाइम्स ऑफ इंडिया, अब जागरण, टाइम्स ऑफ इंडिया है वो 37 लाख रोजाना छपता है, 37 लाख। तीसरे नंबर का सबसे बड़ा अखबार, उस अखबार का मालिक साहू जैन कंपनी, जैन जो बहुत छोटी माइनॉरिटी के अंदर है वो उस पर उनका कब्जा है। हमारे पास तो जो आधार और शुमार बताते हैं, जो डेटा बताता है कि इस मुल्क के अंदर 750 रोजनामे इंग्लिश में छपते हैं, 750 डेलीज, जैसे टाइम्स ऑफ इंडिया है, इंडियन एक्सप्रेस है, द एशियन एज है, हिंदुस्तान टाइम्स है, वगैरह वगैरह, 750 में एक का भी मालिक मुसलमान नहीं है, ये हमारी हालत। तो किस तरह हम गलत फहमियों को दूर करेंगे,
गलत फहमियों को दूर करने का एक बहुत बड़ा तरीका है, और वो तरीका ये है कि हम दूसरे लोगों से मिले, दूसरी कौमों से मिले, उनसे अखलाक के साथ पेश आए, उनके साथ ख्यालात का लेन देन करें, उनको इस्लाम के बारे में डायरेक्ट इनडायरेक्ट बताएं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो हदीस में आता है कि यहूदी बच्चा बीमार होता था उसकी भी इयादत करते, तो ये एक तरीका है। अगर उनके जरूरतमंद हैं मदद करें, बीमार हैं तो बीमार कुर्सी को जाएं, ये एक बहुत बड़ी, क्योंकि दूसरा हमारे पास कोई तरीका नहीं फिलहाल, जो हालात है उसके मुताबिक गलत फहमियों को दूर करने का अगर एक बहुत बड़ा तरीका तो वो ये है। हदीस शरीफ के अंदर आता है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अभी तो नबूवत भी नहीं मिली थी, उस वक्त एक वाकया पेश आया मक्का में, जुल्म सितम तो आम था ही उस जमाने में नबूवत से पहले। एक वाकया पेश आया, एक तो फिजार की जंग हुई, आपसी जंग, उसके अलावा यमन का एक ताजिर आया था, मक्का के एक ताजिर ने उसके साथ चीटिंग, माल ले लिया पैसे नहीं दे रहा। मक्का के चंद समझदार लोग जमा हुए, उसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो अभी नौजवान थे वो भी उसमें शामिल थे, अब्दुल्ला इब्ने जुदान के घर में, और कहा कि भाई इस तरह नहीं होना चाहिए, जुल्म सितम नहीं होना चाहिए, ये चीटिंग नहीं होना चाहिए। एक तंजीम बनाई, उसका नाम था इल्फुल फुजूल, और तय किया कि जिस पर भी जुल्म हुआ हम उसकी मदद करेंगे, जो जरूरतमंद है उसको काम आएंगे, ऐसी एक तंजीम बनाई थी। हदीस शरीफ के अंदर आता है कि मदीना में एक मरतबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तज़किरा किया इल्फुल फुजूल का, और कहा कि मुझे वो तंजीम, वो मुआहिदा सुर्ख ऊंटों से भी ज्यादा पसंद है, और आज भी अगर कोई मुझे इस तरह के काम के लिए दावत देगा तो मैं उसके लिए तैयार हूं। तो ये जो मंडल बनाते हैं वगैरह, उसके जरिए ये गलत फहमियों को दूर करना ये एक बहुत अच्छा तरीका है। आज सदियों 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 से हम इस मुल्क के अंदर रहते हैं, लेकिन क्या अजान क्या है वो कभी हमने दूसरों को समझाया कि अल्लाहु अकबर कहते, अल्लाह सबसे बड़ा है। हम जो साइंस पढ़ते हैं पढ़िए, लेकिन उसके अंदर उसके साथ मिला दीजिए तौहीद को कि ये समंदर किसने बनाया, अल्लाह ने बनाया, पानी किसने बनाया, अल्लाह ने बनाया, हवा का निजाम कौन चला रहा है कि हम लेते हैं तो ऑक्सीजन आता है नाइट्रोजन नहीं आता, ये कौन चला रहा है, कैसे चल रहा है, अल्लाह चला रहा है। रोजाना ये सूरज 14 करोड़ किलोमीटर दूर है, रोजाना रोशनी देता है, गर्मी देता है, सदियों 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 से दे रहा है, कभी कोई बिल भी नहीं आया उसका कि भाई लाइट बिल अदा करो उसका, ये कौन दे रहा है, अल्लाह ताला दे रहे हैं। तो हम ये पढ़े, एजुकेशन हासिल करें, लेकिन उसके साथ तौहीद को जोड़ दें। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया कि मुझे वो मुआहिदा सुर्ख ऊंटों से ज्यादा पसंद है, और आज भी अगर मुझे कोई बुलाएगा तो मैं उसके लिए तैयार हूं। मुसलमान अपने अमल के जरिए दूसरों को मुतासिर कर सकता है, अपने अखलाक के जरिए। बर्तानिया के अंदर, बर्तानिया की सबसे पहली जो मस्जिद है लंदन के अंदर, लिवरपूल इलाका है, वहां आज भी मौजूद है, मस्जिद का नाम है अब्दुल्ला क्विलियम, 1891 में बनी। अब्दुल्ला क्विलियम जिनका असल नाम था विलियम हेनरी क्विलियम, छोटे बच्चे थे, एक मर्तबा इलाज के लिए मराकश गए, आज से तकरीबन 150 साल पहले। मराकश के अंदर जब वो पहुंचे, वो पुराना मुआशरा आज से बहुत ज्यादा अच्छा था, उन्होंने देखा कि यहाँ तो लोग मिलजुल कर रहते हैं, कैसा एक दूसरे का, मराकश यानी एक मुस्लिम मुल्क, कैसे मिलजुल कर रहते हैं, कैसे अखलाक से रहते हैं, कैसे यानी प्रार्थना की पाबंदी करते हैं। तो अब्दुल्ला क्विलियम, विलियम क्विलियम, वो बहुत मुतासिर हूं, रॉयल फैमिली का था वो उस जमाने में, वो मुसलमान हो गए, और बर्तानिया जाने के बाद उन्होंने लिवरपूल में एक मस्जिद भी बनाई।
वो आज भी अब्दुल्ला क्विलियम मस्जिद के नाम से जानी जाती। तो ये मुसलमान इस तरह मुतासिर कर सकता। अब्दुल्ला क्विलियम जो है बाद में बर्तानिया की यानी वो पार्लियामेंट के अंदर चुने गए और पार्लियामेंट के अंदर शेरवानी और टोपी पहनकर जाते थे उस जमाने में 150 साल पहले। और तुर्की हुकूमत ने इनको शेखुल इस्लाम का लकब दिया, इतने बड़े पहुंचे हुए। तो हमारा जो रहन सहन है, हमारे अखलाक है, वो तो ऐसे होने चाहिए कि दूसरों को वो मुतासिर करे। अभी टाइम ये वक्त पूरा हुआ। अभी जब पड़ोसी मुल्क के अंदर हुकूमत बदली, और वैसे पड़ोसी मुल्क की बहुत सारी नीति से हम भी मुत्तफिक नहीं है, जब हुकूमत बदली और वहां ये इमरान खान जब प्राइम मिनिस्टर बने, उस वक्त एक किताब हाथ में आई। असल में वो किताब थी ये क्रिस्टीना बेकर करके, बर्तानिया के अंदर एमटीवी यानी बहुत उसका यानी करोड़ों रुपए तो उसकी आमदनी थी। क्रिस्टीना बेकर, इसने अपनी आपबीती लिखी है फ्रॉम एमटीवी टू मक्का। वो मुसलमान हो गई तो उसने अपना मुसलमान होने का वाकया लिखा है। कभी वाकया छोटा सा होता है, हमको गुमान भी नहीं होता, लेकिन उसके नतीज कैसे होते हैं। वो लिखती है कि आज से 20 साल पहले एक मर्तबा मैं क्रिकेट मैच देखने के लिए पाकिस्तान गई थी। उस जमाने में चूंकि इमरान खान तो मशहूर थे, उन्होंने ये भी मशहूर थी, तो दावत की क्रिस्टीना बेकर की। दावत के दौरान कुछ बातचीत होते होते कहते हैं, लिखती है कि इमरान खान ने मुझे चंद किताबें दी। मुझे पहले से ही महसूस हो रहा था कि इतनी सारी दौलत है लेकिन मेरी जिंदगी में कुछ कमी है। इस दौरान ये किताबें दी, मैंने जाकर इनको पढ़ना शुरू कर दिया। वो किताब कुरान की तफसीर थी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के बारे में एक किताब थी। तो मुझे लगा कि जिंदगी का हल तो यहाँ है, असली सुकून तो इसमें है, इसलिए मैं मुसलमान हो गई। हालांकि इमरान खान को भी पता नहीं होगा ये दो किताबें भी उसका नतीजा क्या होगा। तो मुसलमान हो गई और उन्होंने अपनी बात जो आप बीती लिखी है फ्रॉम एमटीवी टू मक्का, उसके अंदर ये वाकया लिखा है। तो बाज मरतबा छोटा सा काम ये बहुत बड़े असरात डालता है। इसलिए इस वक्त जरूरत है कि हम दूसरों के साथ घुले मिले। हम हॉस्टल के अंदर रहते हैं, दूसरे भी लोग होते हैं, वो हमसे मुतासिर होने चाहिए, ना कि हम उनसे मुतासिर। मौलाना अबुल कलाम आजाद रहमतुल्लाह अलैह, जिनकी बहुत सारे एहसानात ये हिंदुस्तान के मुसलमानों के ऊपर है। मौलाना आजाद का एक वाकया, इसहाक भट्टी ने बज़्मे अर्जमंदान करके किताब है, उसमें सारे हालात लिखे। मौलाना आजाद का एक वाकया लिखा है, कहते हैं कि 1947 में जब ये मुल्क तकसीम हुआ और चारों तरफ अफरा तफरी थी, उस वक्त मौलाना आजाद ने दिल्ली में अपने मकान के वहां एक कैंप लगाया। सारे लोग भाग कर आ रहे थे, चारों तरफ जो था अफरा तफरी का आलम। तो मौलाना आजाद ने बहुत से लोगों के लिए खाने पीने वगैरह का इंतजाम किया था। वहां एक औरत भी आई हुई, रफ्ता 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 2-3 माह में हालात नॉर्मल होने लगे, सब लोग जाने लगे। मौलाना आजाद ने देखा कि एक औरत है, वो वहीं रही, वो गई नहीं। जब थोड़ा टाइम हुआ तो मौलाना ने कहा कि बहन कहाँ से हो, हालात तो अब नॉर्मल हो गए, आप अपने घर जाना चाहती हो? कहा कि हालात के अंदर मेरा शोहर शहीद हो गया, गांव में मेरा घर जल गया, अब मैं जाऊं तो कहां जाऊं। मौलाना आजाद का इतना सुनना था, मौलाना आजाद ने दिल्ली में किसी जगह एक कमरे का उसके लिए इंतजाम कर दिया। वो औरत वहां चली गई। अताउल्ला बुखारी जब यहाँ हिंदुस्तान के अंदर आए थे, उस वक्त भी जामा मस्जिद के इमाम साहब ने उनको उस औरत से मुलाकात भी करवाई। तो औरत वहां चली गई। अब वो औरत कहती है कि उसके बाद जब तक मौलाना आजाद रहे,
मैंने कभी भी उनसे मुलाकात नहीं की। हर मार आशन मेरे घर आ जाता था। जब मौलाना आजाद का इंतकाल हो गया, अब मैं फिक्र में पड़ गई, 1956 में आपका इंतकाल हुआ, पहले एजुकेशन मिनिस्टर थे, इनका इंतकाल हुआ तो मैं फिक्र में पड़ गई कि अब क्या होगा। देखा एक माह के बाद फिर राशन आ गया। जो देने आया था उसको मैंने पूछा कि भाई ये कैसे आया, मौलाना का तो इंतकाल हो गया। उन्होंने कहा कि जवाहरलाल नेहरू साहब ने मौलाना आजाद की डायरी मंगवाई, देखा उसके अंदर के दिल्ली के अंदर कई ऐसे लोग हैं जिसमें हिंदू भी है मुसलमान भी है, मौलाना उनको राशन पहुंचा रहे हैं हर साल, तो नेहरू ने ये जिम्मेदारी ली कि अब मैं पहुंचाऊंगा। तो मुसलमान तो ऐसे होते हैं, वो अपने कामों के जरिए, अपने अखलाक के जरिए, रहमदिली के जरिए इस्लाम का सही मैसेज पहुंचाते हैं। और आज सबसे ज्यादा जरूरत इसी की है, ये सारी गलत फहमियां दूर हो, मुल्क के अंदर अमनो अमान कायम हो, लोग मिलजुल कर रहे, मोहब्बत के साथ रहे, और हमारा सही मैसेज दूसरों तक पहुंचे। हम अपने अखलाक के जरिए, अपनी दीनदारी के जरिए, अपनी तौहीद के जरिए दूसरे लोगों को मुतासिर करें, दूसरों को काम आए, उनको इंसानियत का पैगाम पहुंचाएं, ये इस मुल्क की आज सबसे बड़ी जरूरत है। तो ये पूरा यानी बयान का खुलासा यही है, सबसे पहली बात तो ये कि दीनदारी के साथ, तौहीद के साथ, अखलाक के साथ, अमानतदारी के साथ, सच्चाई के साथ, दोनों एजुकेशन का कॉम्बिनेशन, दीनी तालीम हासिल करो अच्छी से अच्छी, आला से आला, और उसके साथ दुनियावी तालीम, ये नहीं कि चंद तक ही आ जाए, बहुत ज्यादा टॉप लेवल की तालीम हासिल करो। अगर हमें इस मुल्क के अंदर अपनी नस्ल को फख्र के साथ, दीनदारी के साथ बाकी रखना है, और दूसरा काम ये कि हम अपने अखलाक, हम दूसरों, एक तो मुसलमान खुद मुत्तहिद हो, एक हो, फिरका बंदी है कहीं और कहीं जाते हैं। जो इकबाल ने कहा था कि एक ही सबका नबी, दीन भी ईमान भी एक, हरम पाक भी अल्लाह भी कुरान भी एक, कुछ बड़ी बात थी होते जो मुसलमान भी एक, फिरका बंदी है कहीं और कहीं जाते हैं। क्या जमाने में पनपने की यही बातें हैं, एक होने की जरूरत है, सब मिलजुल कर, मुत्तहिद होकर, आपस में एक होकर काम करें तो ये एजुकेशन हासिल करें। और दूसरा ये है कि हम दूसरे लोगों से घुले मिलें, हम इस्लाम के बारे में जो गलत फहमियां हैं उनको दूर करें, सही मैसेज उनको पहुंचाएं, अपने अखलाक के जरिए, तौहीद के जरिए, अपनी इबादत के जरिए, सच्चाई के जरिए, अपनी तिजारत के जरिए, तिजारत भी सही मैसेज पहुंचाने का जरिया है। तो हदीस शरीफ के अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अत्ताजिरुस सदूकुल अमीन मान नबीयीन वस्सिद्दीकीन वश्शुहदा। सच्चा अमानतदार ताजिर कयामत के दिन नबियों के साथ, सिद्दीकों के साथ, शहीदों के साथ होगा। तो ये क्यों होगा? वो अपनी अमानतदारी के जरिए, अपनी सच्चाई के जरिए दूसरों को सही पैगाम पहुंचा रहा है। क्योंकि मुसलमान की जिंदगी का मकसद ही यही है, मेरी जिंदगी का मकसद तेरे दीन की सरफराजी, मेरी जिंदगी का मकसद तेरे दीन की सरफराजी, मैं इसीलिए मुसलमान, मैं इसीलिए नमाजी। तो मेरे भाइयों, हालात से घबराने की जरूरत नहीं, ये आते रहते, अल्लाह की तरफ से एक इम्तिहान होता है। हम सच्चा पक्का अटल यकीन रखते हैं कि दुनिया के अंदर जो कुछ होता है उसकी मर्जी से होता है, उसके बगैर एक पत्ता भी नहीं हिल सकता, हमें घबराने की कोई जरूरत नहीं। लेकिन उसकी तदबीर क्या? उसकी तदबीर यही है कि एजुकेशन दीनी भी, दुनियावी भी, आला से आला, टॉप से टॉप हासिल करे, अपना टारगेट बनाए, आगे बढ़े, और साथ ही साथ अपने अखलाक के जरिए दीन का सही मैसेज मुल्क वालों तक पहुंचाए। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। उनका जो काम वो अहले सियासत जाने, उनका जो काम वो अहले सियासत जाने, मेरा पैगाम मोहब्बत है जहां तक पहुंचे। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى محمد وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم، إنك أنت العز الأكرم. يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما، يا الله ہماری تمام غلطیوں کو معاف فرما، يا الله دین کا پیغام پہنچانے میں ہماری کوتاہیاں رہی ہیں، يا الله بڑی کوتاہیاں رہی ہیں، یا حالات ہمارے اعمال کی وجہ سے ہیں، يا الله حالات ہماری بدعمالی کی وجہ سے ہیں، يا الله ہمیں معاف فرما دے، يا الله ہمیں معاف فرما دے، ہماری غلطیوں کو معاف فرما دے، يا الله دین پر چلنے کی توفیق عطا فرما، يا الله ہمارے دلوں کے اندر توحید کو جمع دے، يا الله توحید کو جمع دے، يا الله دین کے پیغام کو جمع دے، يا الله ہمارے عقائد کو درست فرما، يا الله صحیح عقائد کے ساتھ، يا الله دینی تعلیم حاصل کرنے کی توفیق عطا فرما، دنیاوی تعلیم حاصل کرنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ ہر لحاظ سے مسلمانوں کو ترقی عطا فرما، یا اللہ دینی تعلیم میں ترقی عطا فرما، دنیاوی تعلیم میں ترقی عطا فرما، یا اللہ یہ نوجوان بچے جو بیٹھے ہیں اپنے دلوں کے اندر ایک ارادہ لے کر بیٹھے ہیں، یا اللہ تو انہیں قبول فرما، یا اللہ انہیں دین کی سمجھ عطا فرما، دنیاوی ترقی عطا فرما، دنیاوی تعلیم کے اندر ترقی عطا فرما، اخلاق والی زندگی نصیب فرما، نماز کی پابندی عطا فرما، یا اللہ تیرا خوف نصیب فرما، یا اللہ تیرا خوف نصیب فرما، یا اللہ آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ تجارت کے اندر ترقی عطا فرما، حلال پاکیزہ روزی عطا فرما، یا اللہ مدرسوں کی حفاظت فرما، مسجدوں کی حفاظت فرما، تمام مسلمانوں کی حفاظت فرما، یا اللہ مسلمانوں کو دین کی صحیح سمجھ عطا فرما، یا اللہ اس ملک کے اندر امن و امان قائم فرما، یا اللہ امن و امان قائم فرما، یا اللہ ملک کے اندر دعوت کی ہواؤں کو چلا، یا اللہ دینداری کی ہواؤں کو چلا، یا اللہ مسلمانوں کو ایک ہو کر رہنے کی توفیق عطا فرما، مل جل کر رہنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ جو علماء کرام دین کے لیے کام کر رہے ہیں، فکریں کر رہے ہیں، یا اللہ انہیں قبول فرما، یا اللہ انہیں قبول فرما، یا اللہ اور زیادہ توفیق عطا فرما، اخلاص عطا فرما، یا اللہ اخلاص عطا فرما، اخلاص کے ساتھ کام کرنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ اس بستی کے اندر ہدایت کی ہواؤں کو چلا، دینداری کی ہواؤں کو چلا، اخلاق کی ہواؤں کو چلا، یا اللہ نماز کی پابندی نصیب فرما، یا اللہ نماز کی پابندی نصیب فرما، یا اللہ آخرت کا خوف نصیب فرما، یا اللہ ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما، انہیں جنت الفردوس میں اعلی مقام نصیب فرما. ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل علی محمد وعلی محمد وبارک وسلم. سمعنا واطعنا غفرانک، ربنا والیک المصیر، برحمتک یا ارحم الراحمین.